डियर व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल आई कैचिंग वीडियो के साथ। आज आप मेरी वीडियो में देख रहे हैं मैं पार्क में आई हुई हूँ और इतना खूबसूरत मौसम है लाहौर का, जैसा कि आप देख रहे हैं। और ये बारिश स्टार्ट हो गई है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। हर तरफ आप ये देख सकते हैं व्यू। ये देखें, पार्क का व्यू बहुत ही अच्छा लग रहा है और बच्चे बहुत इंजॉय कर रहे हैं आज लाहौर की इस बारिश को। आप देखें कैसे भाग रहे हैं, खुश हैं, खेल रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं बारिश को। और बहुत ही ज़बरदस्त मौसम हो गया है लाहौर का। और ये देखें आप, ये पार्क से वापसी पर ये मैंने वीडियो बनाई है। ये आप देख सकते हैं इस कदर पानी ये जमा हो गया है सड़कों पर, और कि गाड़ियों को भी गुजरने में प्रॉब्लम हो रही है। और जो पैदल हम जैसे जा रहे हैं, हमें भी काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है घर जाते हुए। कि ये जो रेन है असर के बाद स्टार्ट हुई है लाहौर में, और अब हम घर जा रहे हैं। अब देखिए कितना पानी जमा हो गया है सड़कों पर, बहुत प्रॉब्लम हो रही है जाने में। तो अल्लाह करे ये बारिश रहमत की बारिश बने हमारे लिए। अगर ये बारिश इसी तरह सारी रात होती रही तो मुझे डर है कि ये जो पानी है ये हमारे घरों के अंदर दाखिल ना हो जाए। तो मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इसी के साथ मुझे इजाज़त है। इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ आपके साथ दोबारा मिलूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।